बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम जी। दोस्तों, आज फिर एक नई इन्फो के साथ मैं आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। ये एचपी का ऑल इन वन है। एचपी ओमनी प्रो 110 पीसी है ये। ठीक है, ऑल इन वन है ये टोटल। इसको प्रॉब्लम ये आ रही है कि ये बहुत ही स्लो है, तो इसके अंदर जो है ना हम आज एसएसडी जो है ना वो एसएसडी ड्राइव अपग्रेड करेंगे। वो एसएसडी ड्राइव जो है ना इंस्टॉल करेंगे, उसके अंदर फिर विंडोज़ 10 वगैरह इसके अंदर लगा जो है ना इंस्टॉल करेंगे। तो इसको मुकम्मल कंप्लीट जो है ना वो सबसे पहले ओपन करना पड़ेगा हमें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तो इसको ओपन कर लेते हैं। उसके लिए सबसे पहले ये मेन चीज़ इसके कवर है, ये कवर ओपन करेंगे। बिस्मिल्लाह। ठीक है, ये कवर ओपन करेंगे इसका। उसके बाद ये साइड वाला कवर है, इसको ये लॉक्स लगे हुए हैं, तो ये लॉक जो है ना ओपन कर लेंगे। बिस्मिल्लाह। ये लॉक्स ओपन हो गए हैं इसके साइड के ऊपर भी। ठीक है, तो ये साइड के ऊपर हार्ड लगी हुई है इसकी 250 GB, और ये इसका लगा हुआ है डीवीडी। ठीक है, तो ये हार्ड की जगह तो नॉर्मल ठीक है, लेकिन ये डीवीडी उतार के तो इसके अंदर जो है ना हम सेकंड कैडी इंस्टॉल करेंगे। सेकंड कैडी लगाएंगे और उसके बाद जो है ना फिर उसके अंदर हम एसएसडी ड्राइव जो है ना वो लगा लेंगे। नीचे ये डीवीडी निकल आई है। ठीक है, अब ये फैट डीवीडी है, तो इसकी जगह फैट कैडी लगेगी। फैट कैडी लगाएंगे इसको। इसमें ला लीजिए ये सेकंड कैडी है। ठीक है, इसके अंदर हमने ये एस एस डी हार्ड जो है ना ऐड की है 128 GB की। ठीक है, तो अभी इसको जो है ना फिटिंग करेंगे इसके अंदर। ये फ्रंट पैनल वगैरह इसको लगा लेंगे। ठीक है, बिस्मिल्लाह। तो इसको फिटिंग कर लेंगे ज़रा। बिस्मिल्लाह। ये फिटिंग हो गई है इसकी। अब इसको स्क्रू वगैरह लगा देते हैं। ये नीचे स्क्रू ला के इसको ज़रा करते हैं पैक। ठीक है, तो अब इसको ज़रा ऑन करते हैं। बिस्मिल्लाह ने जी ये अडाप्टर इसका किया प्लग इन। ये ऐसे इसको ऑन करते हैं। ठीक है, इसको कीबोर्ड लगा लेंगे, साथ माउस लगा लेंगे। ये ऑन किया इसको। ठीक है, तो ये डिस्प्ले इसका आया है, तो स्केप के साथ जो है ना ये बूट मेन्यू के अंदर जाएगा। स्केप लोडिंग। अभी ये 250 GB लगी हुई है इसको, और 128 GB जो है ना वो एसएसडी लगी हुई है। ठीक है, तो ये 250 GB ऊपर वाली है, तो हमने सैंड डिस्क लगाई है, तो इससे बूट करवाएंगे हम सैंड डिस्क के, ताकि वो जो एसएसडी के अंदर हमने वगैरह की है। बिस्मिल्लाह जी, ये कंप्लीट जो है ना रेडी हो गया है। सॉफ्टवेयर वगैरह इसको कर दिए। ठीक है, तो ये आपको मैं चेक करवाता हूँ। अभी एसएसडी लगी हुई है और एक 250 GB हार्ड लगी हुई है। ठीक है, ये 128 GB की एसएसडी है, और ये 500 GB सॉरी 250 GB की जो है ना वो नॉर्मल हार्ड है। तो कंप्लीट ओके हो गया। आज के लिए इतना ही। हमें इजाज़त दें। अल्लाह हाफिज़।